अस्सलाम फ्रेंड, वेलकम हो न्यू व्लॉग। आज बता रहा हूँ आमों के बाग हैं, उनकी हालत क्या हो चुकी है आपको दिखा रहा हूँ। तो वीडियो के एंड तक रहना और वीडियो ज़रूर देखना, मुझे बताना कैसी लगी आप लोग की। यहाँ पर मैं आमों के बागों में आ गया हूँ। ये रहे आम, देख रहे हो। तो फ्रेंड यहाँ पर ये ठीक लगे हुए हैं और इसी के साथ यहाँ पर ये भी ठीक लगे हुए हैं। अब कुछ ऐसे जो है ना, ऐसे वाले ये देखो, ये जो चीज़ें ख़राब हो चुकी है। आप देखते हो ये कैसे कि कल हवाएं लगी हैं और बारिश हुई थी, उसके चक्कर में ख़राब हो गए। ये रहे माशाल्लाह से, ये आपने के सामने में दिखाया। और फ्रेंड ये भी देख सकते हो माशाल्लाह से। तो अब नीचे देखो, ये देखो, ये कितने सारे नीचे पड़े हुए हैं आप लोग के सामने। ये देखो सारे नुकसान हुए हैं यहाँ पर, ज़्यादा से ज़्यादा पड़े हुए हैं हर जगह पर, ज़्यादा से ज़्यादा छोटे वाले इतने आम पड़े हुए हैं। और ये रहे यहाँ पर दरख्त इनके। अब मैं आगे भी दिखाता हूँ, यहाँ पर इससे चलते हैं इस तरफ। तो कहाँ पर सूखे हैं कहाँ नहीं, ये देखो ये ठीक लगा हुआ है। ये नीचे इस तरफ वाला देखो कितनी गंदगी हो चुकी है। और इस तरह आगे चलते हैं यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर अब ये ठीक नहीं होंगे फ्रेंड्स। ये देखो ये ख़राब हो चुके सारे, देखो सूख गए। ये देखो क्या हालत होगी इनकी। तो ये ना हवाएं लगी थी और उसके बाद बारिश हो गई थी, उसमें ये सारे इसकी हालत ऐसी हो चुकी है। तो ये देख सकते हैं। तो आगे म्यूज़िक लगा रहा हूँ, ज्वाइन कीजिए। देखिए माशाल्लाह से। और यहाँ पर कुछ ये रहे